हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक रियलमी के यूजर्स हैं तो फ्रेंड्स आपको अभी एक टाइम पे एक प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता होगा कि इसका क्या होता है। जब आप यहाँ पे म्यूजिक सुनते हैं या यूट्यूब से कुछ गाना वगैरह सुन रहे होते हैं तो इसका साउंड क्या होता है, फ्लक्चुएट होता है, कभी कभी धीमा हो जाता है, कभी कभी तेज हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक होगा और ये कब से प्रॉब्लम ये आ रही है? तो फ्रेंड्स, ये प्रॉब्लम आ रही है आपके फ़ोन में कोई प्रॉब्लम नहीं, ना ही कोई ऐसी की प्रॉब्लम है, ना ही कोई इसके अंदर से कोई प्रॉब्लम है। इसके प्रॉब्लम है इसके सॉफ्टवेयर में। जब से इसमें एंड्रॉयड 12 का अपडेट आया है उसके बाद से ही ये प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो गया है। रियलमी के अधिकतर फ़ोनों में यही प्रॉब्लम हो रही है साउंड को फ्लक्चुएट को लेकर। उसके बाद भी रियलमी ने एक दो बार अपडेट दिया लेकिन अभी तक इसका जो है साउंड को सही नहीं कर पाया है सॉफ्टवेयर की वजह से। तो ये प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर की वजह से है। जब भी आप इसमें गाना सुनते हैं तो इसमें धीम तेज होता है। तो आपको क्या करना है, जैसे कि आप अगर गाना सुन रहे हैं या कुछ भी वीडियोज़ वगैरह मूवीज़ वगैरह देख रहे हैं तो आप अगर साउंड चल रहा है और जैसे ही आप धीम तेज हो रहा है तो आप क्या करिए, आप उसको पॉज कर दीजिए, पॉज करके फिर से प्ले कर दीजिए, तब आपका बराबर चलेगा कुछ देर तक। फिर अगर ऐसे होता है फिर आप उसे पॉज प्ले करके उसे एक लेवल में आप सुन सकते हैं। बाकी यहाँ पे अभी तक कोई भी ऐसा सेटिंग इसमें नहीं आया है जिससे ये सही हो पाएगा, क्योंकि ये कंपनी के सॉफ्टवेयर में से ही प्रॉब्लम है और आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो फ्रेंड्स, यही मैं अपडेट देने के लिए बता रहा हूँ कि ये आपके फ़ोन में प्रॉब्लम नहीं है, ये सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम है। और आप इसे सिर्फ जैसे गाना सुन रहे हैं तो आप इसमें पॉज प्ले करके इसे ठीक करके आप सुन सकते हैं। बाकी और कोई भी तरीका नहीं है कि आप इसके साउंड को ठीक कर पाएं। तो फ्रेंड्स, आपका रियलमी का कौन सा मॉडल है, किसमें क्या प्रॉब्लम हो रही है, आप हमें कमेंट में बताइए। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल पे और सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।